बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं अपने किचन में शाही ज़र्दा। इसे आप शादियों में जैसे खाते हैं उसी तरीके से बनाना सिखाया है मैंने। इसे आप ईद पर बनाएं, दावतों में बनाएं, पार्टी वगैरह में बनाएं। ये शाही ज़र्दा आपको बहुत पसंद आएगा। और जो हमारा होममेड खोया है देखिए वो मैं डाल रही हूँ इसमें। ये फुली लोडेड ज़र्दा किस तरह से हम तैयार करेंगे तो चले आपके साथ मैं शेयर करती हूँ ये रेसिपी। यहाँ पर मैंने सेला चावल ले लिया है, ये आधा किलो सेला चावल है। इसको अच्छी तरह से धोकर और भिगो दिया है मैंने। इसको भीगते हुए 1 घंटा हो गया है। और ज़र्दे में सेला चावल ही बेहतरीन होता है। पैन को मैंने चूल्हे पर रख दिया था, इसमें पानी डाल दिया था उबलने को। यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून ज़र्दे का कलर डाल दिया। यहाँ पर मैंने गरम मसाले ले लिए हैं, जिसमें से 2 हरी इलायची डालूंगी, 3 से 4 लौंग और 1 दालचीनी का छोटा टुकड़ा। अब इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाल दिया, 1 टीस्पून सुरका शामिल कर दिया और जो हमारे पास भीगे हुए चावल है वो डाल दिए और इसको हम उबाल लेंगे। इसको इतना उबालना है कि 80% तक कुक हो जाए और इसको छान लिया। अब एक पैन में आधा कप घी डाल दिया है, इसमें 2 लौंग, 2 इलायची और 1 दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है और 1 टेबलस्पून भरकर किशमिश डाल दी है और इसको रोस्ट करेंगे हल्की आग पर। इतना रोस्ट करेंगे कि ये डबल हो जाए, फूल गई है किशमिश। अब इसमें डाल दूंगी 1 कप पानी। यहाँ पर एक बात का ख्याल रखिएगा कि आप चूल्हा बंद कर दीजिएगा वरना छींटे आपके कपड़ों पर आएंगे। अब यहाँ पर आधा किलो चीनी डाल दी मैंने इस पानी में और इसको चमचे से मिक्स कर लेंगे, चीनी को घोलना नहीं। और यहाँ 1/4 टीस्पून केवड़ा एसेंस डाल दिया इसमें और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये बॉयल चावल जो हमारे पास रखे हुए हैं वो शामिल कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और फिर यहाँ पर 1 कप और हम पानी मज़ीद डालेंगे। पानी इसलिए डालेंगे कि चीनी अच्छी तरह से पक जाए। चीनी कच्ची है, यहाँ पर हमने शीरा नहीं बनाया है। यहाँ पर पानी मैंने इसलिए शामिल किया है कि चावल सख्त ना हो, क्योंकि शीरा और चावल जब पकते हैं तो वो सख्त किस्म का चावल हो जाता है। पानी डालने से ये देखिए सख्ती नहीं आई है। अब इसको ढककर पानी खुश्क होने तक हम पकाएंगे और इसके बाद हम इसको दम लगाएंगे 10 मिनट तक। ये 10 मिनट के बाद हमारा बेहतरीन सा VIP ज़र्दा तैयार हो गया है। ये देखें जैसे हम शादियों वगैरह में खाते हैं। अब इसे मैं डिश आउट करूँगी और आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर मैं एक और टिप देती चलूँ कि अगर आपने पानी नहीं डालना तो 2 कप दूध डाल दें ज़र्दे में। इससे भी आपका चावल बेहतरीन से तैयार होगा, सॉफ्ट, सख्त नहीं होगा चावल। और सिरका भी मैंने इसीलिए डाला था कि हमारे चावल खिले खिले बनकर तैयार हों। ये देखिए अब मैं सजावट कर रही हूँ। ये मेरे पास किशमिश हैं और ये अशरफियाँ हैं। जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो वो डालें। ये हमारा होममेड खोया जो हमने बना कर रखा हुआ था ये मैंने डाल दिया ऊपर से। बादाम, पिस्ते, किशमिश, अखरोट जो भी आपके पास हो ड्राई फ्रूट, इससे आप सजावट करें। ये देखें रसगुल्ले मैंने ले लिए, इसके ऊपर चांदी के वर्क लगा दिए हैं। ये खूबसूरती भी बढ़ाते हैं और खाने में भी मज़ा देते हैं ज़र्दे के साथ। ये हमारा लाजवाब सा बेहतरीन सा शाही ज़र्दा बन कर के तैयार हो गया है। मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। और जो साथ बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक आ जाए। अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।